वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज मैं प्रॉपर टाइम में बाहर निकली हूँ और आज मैं पूरा ब्लॉग बनाऊँगी। मैं बोल रही थी कि मुझे ये ब्लॉग सुबह ही स्टार्ट करना था, बट ना मैं घर वालों के साथ थोड़ा बाहर चली गई थी, लाइक शॉर्ट पिकनिक टाइप। तो दैट इज़ द रीज़न मैं अभी कुछ देर पहले ही वापस आई हूँ एंड इसलिए थोड़ा लेट हो गया। अभी कुछ देर में तो अंधेरा भी हो जाएगा, बट ठीक है यार, चलेगा। मुझे एक्चुअली ट्राई करना चाहिए कि रात को यह कैसे रिकॉर्ड होता है। वी हैव टू ट्राई। मुझे इलेक्शन की लीव भी डालनी है। आई थिंक 7 तारीख को कुछ है इलेक्शन। जब तक तुम लोग ये ब्लॉग देखोगे तब तक इलेक्शन हो चुका होगा शायद, एटलीस्ट इस एरिया का। तो मेरे को पता नहीं था यार इलेक्शंस है, तो मैंने एडवांस में लीव डाली नहीं है। और मैं छुट्टी पे थी, आज मेरा आखिरी दिन है छुट्टी का। लॉन्ग लीव पे थी मैं, वेकेशन पे। बिल्कुल मन नहीं कर रहा मेरा कल काम पे जाने का, बट क्या कर सकते हैं, जाना तो पड़ेगा। ऐसे थोड़ा धीरे ही जाएंगे। ये आहा, नाइस कार। आई होप ना मेरा फ्यूचर में ऐसा गोवा में एक घर हो। मेरे पास इतना पैसा आए तो मैं पक्का लूँगी, मस्त सा घर बनाऊँगी। उसमें मस्त ऐसा पार्किंग एरिया भी स्पेशियस बनाऊँगी कि 3-4 गाड़ियाँ, लाइक बाइक्स एंड कार्स एंड एवरीथिंग उसमें सही से फिट हो जाए। वहाँ पे 1-2 ऐसा काउच भी लगा दूँगी कि कुछ अगर काम हो बाइक्स के तो वहाँ पे बैठ के आराम से टाइम पास करते कर पाए। मज़ा आएगा। मैनिफेस्टेशन गाइस। आज मेरी बैग हल्की लग रही है बिकॉज मैंने ज़्यादा सामान लिया ही नहीं है। बेसिकली भाजी पाला उठाने जा रही हूँ मैं, जो मैंने कल लिया था बाज़ार से। अच्छा लग रहा है, लेकिन मुझे ना ऐसा थोड़ा सा थका हुआ फील हो रहा था वापस आने के बाद, बिकॉज हम काफ़ी लेट बाहर गए थे। टाइसन को भी लेके गए थे, तो धूप की वजह से मतलब मज़ा नहीं आ रहा था बिल्कुल। ठीक है, ऐसी भी एक ट्रिप होनी चाहिए। आते टाइम तो आई वॉज वेरी रिलैक्स्ड, वेरी चिल्ड। ऐसी ना 2 मिनट के लिए मुझे सुबह वाली फील आई, जैसा हम लोग जाते हैं गोवा के लिए वगैरह। ये सब देखो ऐसा फॉग लग रहा है। फॉग जैसा लग रहा है, फॉग है नहीं भाई साहब। जिसने वैसे सब्सक्राइब नहीं किया मेरे चैनल को, प्लीज़ कर लो यार। कोई एक बंदा है जो सब्सक्राइब कर रहा है, अनसब्सक्राइब कर रहा है ना। आई डोंट नो कि एक ही बंदा है या मतलब मल्टीपल लोग हैं जो ऐसा कर रहे हैं। 68, 69, 68 ऐसा होते रह रहा है एंड आई हैव नो क्लू व्हाई। कौन है जिसको मेरा कंटेंट एक दिन पसंद आ रहा है, दूसरे दिन नहीं आ रहा भाई? मुझे एक्चुअली ना अभी लग रहा है कि मुझे गोवा में भी गाड़ी चलानी चाहिए थी, बट ठीक है, अगली बार ये गाड़ी लेके जाएंगे गोवा।
द प्रॉब्लम इस गाड़ी पे बहुत कम सामान लेके जाना पड़ेगा, बिकॉज मुझे वहाँ पे प्रिटी ड्रेसेस पहननी होती हैं, फ़ोटोज़ निकालने होते हैं। इस बाइक पे इतना सामान लेके जाना इज़ नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल। और बैक पेन होगा वो अलग। ओहो मेरा कैमरा भाई, मेरा कैमरा मेरा कैमरा मेरा कैमरा। थोड़ा कुछ ज़्यादा ही हिल रहा है। ये सेम ऐसी स्टिक मेरे पास थी, वो पता नहीं कहाँ चली गई है। ठीक है ना, ओके, ऑल सेट, लेट्स गो। मेरा ध्यान ही नहीं था, पता नहीं कितने देर से वो कैमरा वैसा है। क्या मुझे पेट्रोल भरवाना चाहिए? मैं तो बहुत पेट्रोल है। मुझे पता नहीं क्यों ऐसा ना घबराहट होने लगती है, 2 स्टिक्स बचे रहते हैं तब, कि नहीं नहीं मुझे पेट्रोल तो भरवाना है। सोचो इस गाड़ी को धक्का लगाना पड़े तो। चलिए अंकल। अरे बाप रे, उसके सीन देखो तुम लोग। नहीं, कोई है क्या? हाँ हवा। ऑलराइट यू गाइज, आई एम बैक। मैं अपना वाइज़र बंद नहीं कर सकती बिकॉज इट्स अ स्मोकी वाइज़र, मेरे को कुछ नहीं दिखेगा। घर जाके खाना खाएंगे और फिर थोड़ा एडिटिंग करके सोना भी है, बिकॉज मेरा शिफ्ट है कल 9 बजे। ओ हाँ, मुझे तो अपडेट्स भी चेक करने हैं भाई, काम ही काम है एक्चुअली। भगवान, मेरे फीड पे आजकल इतने सारे बाइक के क्रैशेस और मतलब ऐसे सारे वीडियोस आ रहे हैं ना कि बड़ा डर लगता है गाइज। एंड सो आई जस्ट वांट टू टेल यू गाइज कि प्लीज़ राइड सेफली, ओवर स्पीड मत करो। आर इंडियन रोड्स आर नॉट मेंट फॉर रेसिंग और स्पीडिंग, बहुत अनइवन रोड, प्लीज़ जस्ट राइड सेफ। चाहे कितनी भी सीसी के बाइक हो, इट्स बेस्ट टू राइड सेफली विद इन स्पीड लिमिट्स। द प्रॉब्लम इज़ ना कि कितना भी इवन रोड, मक्खन रोड हो, कभी कभी हमारी गलती नहीं भी रहती है, और कौन कब कहाँ से कैसे चला है इसका कोई अंदाज़ा नहीं है। तो गाड़ी ऐसे चलाओ कि तुम्हारा कंट्रोल रहे। इलेक्शन्स महेश पाटील यांचं चिन्ह आहे कमळ।